Poverty is a state of mankind in which fulfillment of the basic amenities of life becomes difficult for all the members of the family. One person or the other has to suffer. Maximum loss due to lack of food, and he she starts suffering from malnutrition. When it is the matter of shelter or clothes, thousands start dying of cold wave or heat wave. When malaria strikes or plague spreads, it is always the poorest of the poor whose lives are sacrificed. Many of the people of this world are too poor to afford even one meal a day. Poor people are forced to live a life full of starvation and suffer acute exploitation at the hands of land owners and industrialists. Many generations of suppression have passed, but number of poor didn't come down. Poor people are not able to draw attention from any type of society because they can only weep, beg, or plead before arrogant rich persons. Nearly all of the mankind have started believing that helping poor is not any type of solution, and this can only reduce their wealth. Being poor also means a very high chance of being illiterate because of shortage of schools and teachers. The non-poor are the most who keep on taking advantages of subsidized food sold at nationwide food ration shops. Selling of children in return for money rupees is not uncommon in world. I have seen human compete against dogs and stray cows for their shelter and share of food found in the heaps of garbage lying at the dump yards near Rajouri Garden. Can you imagine your own siblings or children in their place? The gap between rich and the poor is ever increasing due to various reasons. The biggest problem, which is the cause of rising poverty, is the unbalance created in the use of land. The minerals of agriculture land are also never tried to restore. People are not engaged in the type of work they are more capable. There is a race of competition between all countries to make their cities more and more advanced. They are not at all interested in gaining from the enriched land because making buildings them give more profit. There is an acute shortage of food supplies, and due to that people start accepting artificial synthetic meals. This results in increase in the need of doctors, because many diseases are spread by eating non-hygienic food. When suffering increases, we have to make institutions for medicine studies. In between this span of time, humans have enough time to rethink and act, but to waste this useful time in entertainment like movies, cartoons, circus, athletes, kicks, etc. So we can say that time killing through entertainment sources is also a problem. It is well known that human brain acts better when it is strain or tension. So why should only poor bear the strain? Practically all rich should be forced to think at least once for the poor in their lifespan. For this reason, Blog Action Day was created. There are many kinds of solutions which can be implemented to reduce poverty levels in the world. We should start from the basics and find out reasons of ever-increasing gap between rich and poor. The technology of the world has reached up to the level where we can find out profile, background, and character of every person. Through proper utilization of sources, every citizen should be forced to pay taxes and compelled to stop exploitation of poor. This method can be implemented in phases. Hi Shri Manodharma. The government should make a journal announcement before people to come forward and show interest in opening a company restricted by strict laws of equality.
Only those citizens should be allowed to become caretakers who have background of being helpful. He, she is polluting atmosphere or exploiting labor. In the field of agriculture, educated persons should be given a chance by giving them land which is snatched from big landlords, farmhouse owners. All the countries of the world should become united and start controlling growth of cities. They should sign treaties in which the expenses on aeronautical projects should be limited on lowest levels. The money should be diverted in population control plans so that the burden on earth is reduced. The lifetime punishment should be converted to death sentence so that the problem of feeding the criminals at the cost of poor gets solved. My topic is method to alleviate poverty and reduce poverty. The corrupt officials who are helping big traders to stock excess food, grains should be hanged to death. The religious leader who spend large amount of money in their promotion should be served legal notices. Neither approver can reach faraway ashrams because of rising travel expenses. 80% of the relief funds make its way into pockets of politicians. There should be separate institutions for making educated people aware of methods to combat poverty. Most importantly, the production of useless articles should be banned. The gender inequality should be promoted to a limit. There should be strict laws against intentional beggars and employees of child labor. Politicians should not be allowed to make survey of flood-affected area of source of entertainment and spend hugely on helicopter aviation visits. Only NGO and voluntarily groups should be allowed to enter the vicinity. All the religious groups who spend lavishly on their festivals should be discouraged and given less opportunity in the mainstreams. हिंदी में भी बोल सकते हैं. देखो, जब मैंने इसके बारे में लिखना शुरू करा तो हिंदी में सोचा, इंग्लिश में लिख दिया. अब आप हिंदी में भी बात कर सकते हैं. ब्लॉग एक्शन डे साल में एक बार UNO सेलिब्रेट करते हैं 15 अक्टूबर को. उसके बारे में हम कुछ भी लिख सकते हैं, हिंदी में या इंग्लिश में. हर बार अलग अलग टॉपिक होता है. 2007 में हिंदी वाली हमारी भाषा है. 2007 में और 2008 में क्या टॉपिक था? 2008 में टॉपिक था गरीबी, और गरीबी भी अभी भी बहुत ज़्यादा है. क्यों ज़्यादा है गरीबी? गरीबी का सॉल्यूशन करना शुरू हो गया, हुआ था जब इसी टॉपिक पर मैंने बोला कि nowadays तेलुगु तो हमें नहीं आती है. देखो, तेलुगु तो मुझे नहीं आती, लेकिन शॉर्ट में बता सकता हूँ गरीबी का टॉपिक के बारे में. सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट है कि अनबैलेंस जो है लैंड यूज का, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है. और मॉस्क डिमोलिशन ग्रुप क्या होता है कि अपने लोगों को लैंड गिफ्ट देते रहता है. अपने लोगों को लैंड किस लिए गिफ्ट देता है? या तो वो पढ़ी रहे कि लैंड उसके प्राइजेज इंक्रीज होने के लिए कई सालों तक, या फिर उस पर मॉल्स बना दिए जाएंगे, शॉप्स बना दिए जाएंगे, बड़े बड़े फ्लैट्स बना दिए जाएंगे. उनको उसी नाम पर बेचा जाएगा जो उनके मॉस्क डिमोलिशन ग्रुप लीडर्स के नाम है. एरोगेंट रिच पीपल और रिच होते जाएं, जिससे और जैसे कि मैंने बोला कि नाउडेज करेक्टर एंड प्रोफाइल ऑफ एवरी पर्सन कैन बी फाउंड आउट. नाउडेज मीन्स माई व्यूज were initiated from those days when
Congress I were planning to launch Aadhaar card. That is why. And launching of Aadhaar card was the first step towards poverty alleviation. But it was misused afterwards by Moscow Demolition Group. In spite of working towards the main initiative or main intention of that Sikh Prime Minister. In Palestinian, I am talking about the all over the world. In Palestinian, 48% of children can't visit. देखो प्लानिंग कमीशन जो काम कर रही थी उसको बंद कर दिया गया, उसकी जगह एक अननेसेसरी ये जो आप बता रहे हो उसका कोई फंक्शन नहीं है, उसको यूजलेस है वो। अगर रिच लोगों को अपॉर्चुनिटी दी जाएगी तो वो किसका बेनिफिट करेंगे? रिच लोगों का सबसे बड़ी सेकंड प्रॉब्लम है ये। फर्स्ट प्रॉब्लम तो लैंड यूज है और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है रिच लोग जो पहले ही टॉर्चर कर रहे हैं पुअर पर्सन को, जो पहले ही अरेस्ट कर रहे हैं उनको और अपॉर्चुनिटीज दी जाए ताकि वो और फैक्ट्रीज ओपन करें। और जो जर्नल इनके अलावा जो कुछ जर्नल प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह कोई पॉलिटिक्स नहीं होती, जैसे कि करियर अपलिफ्टमेंट, करियर डिसीजन मेकिंग, लोग फोर्सिबली एक्सेप्ट कर लेते कोई भी करियर शादी करने के लिए माँ बाप के कहने पर, तुम्हारी शादी हो जाएगी शोरूम ओपन कर लो, लाखों रुपये शोरूम पर इन्वेस्ट कर दिया, शादी हो गई कुछ और काम शुरू कर लिया, इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होती। पुअर का हरेसमेंट होता है इसमें, पुअर पीपल का, क्योंकि जितने दिन में वो बिजनेस एस्टेब्लिश हो जाना चाहिए। पॉवर्टी इज एवर इंक्रीजिंग ड्यू टू इन्फ्लेशन, इट हैजंट बीन डिक्लाइनिंग, देयर इज नो डाटा, स्पेसिफिक डाटा। इट नाउडेज मीडिया इज कंपेयरिंग पॉवर्टी with suicides, the farmers are dying, more and more farmers are dying, and the statistics of farmer is ever increasing. Why should we talk about that? It must have been doubled or tripled during past 4 years, especially during Moscow Demolition Group. That's why farmers are agitating in Delhi, and you must have seen Yogendra from Aam Aadmi Party who had joined the Kisan Sangharsh. He has been arrested just because of poor farmers, and the main effect on farmers is can be seen everywhere in the whole country. Every farmer has started. Have you seen farmers agitating in the road? In Delhi, it is the first time that farmers have reached. No farmer reached there for in such a large quantity, such a large number. Every farmer is suffering just because of land use, land misuse. For example, Delhi Doordarshan was broadcasting Krishi Darshan from several decades, and it was more popular during those times, and farmers were provided enough information because they know that at particular time they will get some information, and they were connected to those people who were involved, not manipulated. Nowadays media people, persons are provided wrong information, and they are forced to, people are forced to say in appreciation only, and when other sting operations are performed at those places, then those poor people narrate the truth to different media channels which have no correlation with original ones, and there is no relationship also, no one agitated, just information is provided, and that information is understood by a limited number of people who think so deeply about poor people. Others are not even involved, not even bothered. And the condition of poor can be seen when you travel through national railways. Then only the condition of poor people is open to you. Otherwise, you are sitting inside your houses. I can say that, okay, the poverty has increased from 38% to 48%. That is not my job. I am not a politician. I am not explaining poverty in that terms. I am explaining poverty in the terms of real life. When you are known to real life, not through media, you watch people suffering everywhere. When you visit any distant place, they are not given proper information by agriculture department. Then the farmers used to suffer because they don't know which crop
which is kharif crop? When will they grow rabi crops? When will the kharif season start? And they are not even aware that maize is a kharif crop or a rabi crop. They are not even aware, and it is genetic for them. They are made aware when secular parties ruled in the past. Then poverty was declining during Manmohan Singh government because he was ready to act statistically. That's what you are talking about. Because he was engaged in the those activities, connected with those activities of poverty elevation directly, because he had intention to do the same. Mosque demolition group don't have any intention to do the same. That is more important. Intention is more important. Poverty is a general term. Statistics is not important. Statistics is important for those who are directly involved. Who decisions matter a lot? Who can impact the life of poor people directly after meeting them, after utilizing their powers to send them compensation or any form of revenue or information help? And technology of world has reached the level where we can find, और हम profile तो जान सकते थे, कब से profile जान सकते, जब आधार कार्ड लॉन्च हुआ, वो उस आधार कार्ड का मेन मोटिव कहाँ है, उस आधार कार्ड का मेन मोटिव, उस आधार कार्ड का तो मेन मोटिव है ही नहीं कहीं, उस आधार का तो मोटिव बना दिया गया, राशन कार्ड से लिंक कर दिया गया लोगों को और परेशान करने के लिए और टॉर्चर करने के लिए, बजाय उन लोगों को जो आधार कार्ड नहीं बनवा पा रहे उनको हेल्प करी जाए, उनके राशन कार्ड बल्कि इजीली बनाए दिए जाए, बल्कि ऑफ कोर्स बजाय कि और उन्हें एग्जिस्टिंग शताब्दी एक्सप्रेस का नाम चेंज कर दिया जाए, बजाय उसका प्राइस बढ़ा दिया जाए, बजाय उस रेवेन्यू को जगह जगह अपनी एडवर्टीजमेंट में खर्च करा जाए, चश्मे की फोटो लगा दी जाए जगह जगह, उस पैसे को अगर यही गरीब लोगों को डिस्काउंट दिया जाए तो उनकी गरीबी दूर होगी, वो अपने घर वालों को मिल के वापस आ सकते हैं, जल्दी वापस आ सकते हैं, बजाय कि वहीं ठहर जाए अपने गांव में जहां वो जॉब कर रहे हैं, वो अपने भाई पर भी बर्डन बनेंगे और जहां पर जॉब कर रहे हैं वहां भी जॉब लूज होगी। क्यों? क्योंकि उनके पास रिटर्न टिकट नहीं है, क्योंकि उनके पास वापस आने शहर में वापस आने के पैसे नहीं है, वो गाँव में भी उनके ऊपर बर्डन बनेंगे और वहां से भी जॉब जाएगी उनकी, वो बीच में लटकते रहेंगे, ट्रेन में तो तब बैठेंगे ना जब उनके वापस की टिकट होगी उनके पास, डिस्काउंट तो तब लेंगे ना जब किसी की इंटेंशन होगी डिस्काउंट देने की, जब जगह जगह मेट्रो में चश्मे की फोटो लगाने के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर दिया जाए, उस चश्मे की फोटो का क्या बेनिफिट है, वो चश्मे की फोटो क्या बेनिफिट दे रही है तुम्हें, जो मेट्रो पहले एग्जिस्टिंग है उस पर हर मेट्रो के दरवाजे के ऊपर चश्मे की फोटो लगा दी जाए, लाखों करोड़ों रुपए उस पर वेस्ट कर दिए जाए, और ये तो बात कोई सोचता ही नहीं, डिस्काउंट की तो बात आप कर रहे हो, ये तो बात कभी किसी ने सोची नहीं, डिस्काउंट के बजाय तो उसके ऊपर और टैक्स लगा दिया जाए, करप्शन का भी ये रीजन है बैकग्राउंड, जब तक लोगों को बैंड नहीं किया जाएगा, करप्शन के लिए पकड़ा गया वो छूट गया, वो उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद तो करप्शन तो तब खत्म होगी ना जब उसका नाम ब्लैकलिस्ट किया जाएगा, चाहे उसने 50 रुपए भी एक्सेप्ट करे, उस करप्शन को कहाँ खत्म किया जाएगा, वही तो बात है मेन, आधार कार्ड वही तो आधार कार्ड है, उसका आधार कार्ड कैंसिल कर दिया जाए, उसको 2 साल तक कोई फैसिलिटी ना मिले, तब तो वो करप्शन से भागेगा, जब उसका आधार कार्ड कैंसिल हो जाएगा, उसका कोई भी उसको एक्टिविटी उसकी कैंसिल हो जाएगी, उसका पासपोर्ट कैंसिल हो जाएगा, तो वो सोचेगा ना रिश्वत लेने से पहले दोबारा, जब वो पकड़ा गया तो वो छूट भी गया, करप्शन से पकड़ा गया, करप्शन से छूट गया, तो मेन तो यही बात है ना कि उसका करेक्टर बिहेवियर, उसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, उसका क्रिमिनल बैकग्राउंड, जो मेन मोटिव था आधार कार्ड लॉन्च करने का, वो तो वहीं दब गया, वो तो मॉस्को डिमोलिशन ग्रुप ने उसको डाइवर्ट कर दिया, उन 4 सालों में बस उसको डाइवर्ट ही करते गए, वो और कुछ तो करा नहीं, हर बैंक को बोल दिया गया कि जितने भी आपके एप्लीकेशन हैं उनमें भी अब ये फीचर कर दो कि आपको स्कैन करके अपलोड करना है, जब हमारे बैंक में एक अकाउंट है, हमारे पास 10 भी अकाउंट होंगे तो वही तो आधार कार्ड हर जगह पेस्ट होगा, कि हर इंसान इसी काम में लगा रहेगा, और उसके पास तो एक ही एक्सक्यूज़ है, मैं बैंक में जा रहा हूँ, मेरे पास तो कोई एडवांस देने के पैसे नहीं है, मेरे पास कुछ नहीं, मेरे पास तो बैंक से परेशान, मैं तो करप्शन से परेशान,
उसके पास क्या है, सैलरी इंक्रीज करने का तो 10 ना इंक्रीज करने के 10 ऑप्शन है। अमीर इंसान के पास तो सैलरी ना इंक्रीज करने के 500 रीजन है, और 500 को 10,000 बना दिया गया इन 4 सालों में। अब तो कोई सोचेगा भी नहीं, वो कहेगा ठीक है अमीर को तो ज़्यादा ही एसल्स है, बात करने का भी क्या बेनिफिट है। और फिफ्थ प्रॉब्लम है, मॉस्क डिमोलिशिंग ग्रुप का क्या काम है, उसका एक ही काम है मंदिर बनाओ। मंदिर बनाओ के नाम से वो फ्री फूड अमीर लोगों को बांटते हैं, जिससे क्या है अमीर लोगों को तो क्या है उन्हें तो फ्री फूड मिल रहा है, मंदिरों में जाके बैठ के खाते रहे। और मॉस्क डिमोलिशिंग ग्रुप की आइसक्रीम्स के बॉक्सेस सामने रख के दाल सर्व करेंगे, सब्जी सर्व करेंगे, वो देखेंगे कि देखो आइसक्रीम बॉक्स भी है जो मॉस्क डिमोलिशन ग्रुप ने सर्व कराया, और उनके पंडित फेसबुक पर पोस्ट करते रहेंगे मॉस्क डिमोलिशन ग्रुप लीडर्स के की पोस्ट, और दिन भर खाते रहेंगे वहीं पर वो, और ना तो अपने ऑफिस में जाएंगे, ना अपने शोरूम में जाएंगे, ना अपने फैक्ट्री में जाएंगे, ना अपने ट्रेडिंग यूनिट में जाएंगे, ना अपनी मार्केटिंग एजेंसी में जाएंगे। वहाँ तो उन्होंने कैमरे लगा दिए और अपने कैमरे से ऐसे चाइनीज कैमरे से अपने मोबाइल से देखते रहेंगे गरीब लोगों का हरेसमेंट। और करप्ट ऑफिशियल्स सिर्फ स्टॉक रखने के लिए फैसिलेट करेंगे, स्टॉक रखते रहेंगे अमीर लोग। पुअर पीपल को उठने के लिए उसे अपने भी कुछ एफर्ट्स करने पड़ेंगे। उसके एफर्ट्स का क्या है, सबसे बड़ा एफर्ट है कि उसकी आइडेंटिफिकेशन, उस वो आइडेंटिफाई कैसे करेगा अच्छे लोगों को, और अच्छे लोगों को अपॉर्चुनिटी देगा और बुरे लोगों को डिस्कार्ड कर देगा हमेशा के लिए, वो अपना हरेसमेंट नहीं सहेगा। अगर वो हरेसमेंट सहने को तैयार होगा तो फिर वो वैसे ही चलता रहेगा हमेशा के लिए, और वो सही लोगों को इंकरेज करेगा ना कि डिस्करेज, ना कि उनको हारने के लिए मजबूर करेगा। मॉस्को डिमोलिशन ग्रुप सिर्फ उनको गरीबी से दबा रहे नीचे और नीचे, मॉस्को डिमोलिशन ग्रुप का काम यही है। क्यों आपको इतना बड़ा प्रूफ मिला है पूरे इंडिया में, एक उन्होंने एक छाप लगा दी सब पर, स्वीपर्स को एक कास्ट दे दी कि चश्मा लगा ले तेरे अपने सिर पे, अपने नोट भी तुझे रख, तेरा चश्मा तेरा काम है सफाई कर्मचारी। कभी सुना है किसी ने सफाई कर्मचारी जमादार, उनके ऊपर हमेशा परमानेंट छाप देती ताकि वो जिंदगी भर उठ ना पाए। इससे बड़ा क्या प्रूफ है आपको, आरबीआई के साथ मिलकर हर नोट पर छाप दे दिए ताकि अमीर लोग उनका मजाक उड़ाते रहे जिंदगी भर जनरेशन तक, ये तेरा काम है, ये 100 रुपये तो मैंने तुझे पकड़े इसके पर स्वच्छता अभियान है और मैं तुझे दे रहा हूँ, तू जिंदगी भर सफाई करता रहे सड़कों पर, और दोबारा भी जब तेरे बच्चे पैदा होंगे तो तू कूड़ा इकट्ठा करता रही। और क्या हो रहा है आसपास, आज देखो मैंने 10 साल के बच्चे को 70 रुपये दिए, उसको मैंने बोला तेरे पापा काम कर रहे हैं ना यहाँ पर, मैंने उसको बोला तेरे पापा कर रहे हैं ना इतने सालों से, तुझे क्या जरूरत पड़ गई, तू क्यों अपना पढ़ाई छोड़कर आया, पापा को क्यों नहीं भेजता, उसको पैसे देने के बाद बोला मैंने, ठीक है ना। लेकिन इन मॉस्को डिमोलिशिंग ग्रुप ने आरबीआई के उस गर्ग बास्टर्ड के साथ मिलकर क्या करा पूरे इंडिया में आपने देखा, ताकि हमेशा के लिए अमीर गरीबों पर एक स्टैंप लगा दे, तेरे नोट के ऊपर भी तेरी इंसल्ट है, जो तेरी तुझे करेक्टर तुझे दिया हुआ है ये गॉड गिफ्टेड है, ये तेरा बनाया हुआ है, तुझे अपॉर्चुनिटी नहीं मिली इसलिए तू ये काम कर रहा है, या अमीरों की सप्रेशन की वजह से काम कर रहा है। तू उठेगा क्या जब तू उसको एक्सेप्ट कराना चाहता है, तो उसको हमेशा के लिए हर जनरेशन तक के लिए उसको एक्सेप्ट कराना चाहता है कि यही तेरी पहचान है, हम तुझे पैसा दे रहे हैं जिसके ऊपर स्वच्छता अभियान क्लीनलीनेस ड्राइव प्रिंट कर दिया हमने अपनी मर्जी से, ये कहना चाहते हो तुम अगली जनरेशन को भी और हर जनरेशन को भी, जो नेचुरल अपलिफ्टमेंट को भी तुम खत्म करना चाहते हो, इसीलिए तो तुमने उसको एक स्टैंप दी। इससे बड़ा प्रूफ क्या है, अमीर गरीब कैसे उठेगा जब तक इसको रिजेक्ट नहीं करेगा, जब तक उस बेसिक फाउंडेशन जो चेंज करी उसको रिजेक्ट नहीं करेगा। और उसको रिजेक्ट वायलेंस से तो होगा नहीं, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट से होगा वो रिजेक्ट,
नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट क्या है? नोट तो प्रिंट हो रहे हैं, उसको फीड तो ह्यूमंस बींग नहीं करना ना, क्यों कर रहे हैं वो एटीएम पर वो सड़े हुए नोट जिस पर स्टैंप लगी है गरीब की, ह्यूमिलेशन की, क्यों कर रहे हो वो फीड? गरीब कैसे उठेगा जब उसने एक्सेप्ट कर लिया सब कुछ? वो कभी नहीं उठ सकता, मैं झूठी दिलासा नहीं दे सकता, कभी नहीं उठ सकता जब तक गरीब समझेगा नहीं, जब तक गरीब ये नहीं समझेगा कि उसको जॉब इसलिए मिली है कि 927 नंबर बाई चांस था उसके मोबाइल में या किसी ने दिलवाया, जब तक गरीब ये नहीं समझेगा कि थ्री इडियट्स एक मूवी थी, उसका थ्री नंबर से या थ्री डेट से या 9:27 है उससे कोई रिलेशनशिप नहीं है, वो एक मास हिस्टीरिया है, जब तक गरीब ये नहीं समझेगा कि मॉस्को डिमोलिशिंग ग्रुप एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, तब तक गरीब उठ नहीं सकता।